আজকে আমরা এসছি বিজেপির প্রতিবাদ সভায় উনত্রিশ নভেম্বর এই যে বিপুল জনসমাগম হয়েছে আজকে এখান থেকে দেশের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহ উনি আসবেন কিছুক্ষণ পরে আমাদের আপাতত দেখা যাচ্ছে মঞ্চে পশ্চিমবঙ্গের বিরোধী নেতা শুভেন্দু অধিকারী উপস্থিত রয়েছেন অসীম সরকার সহ বিভিন্ন এমএলএ এবং বিভিন্ন সাংসদ বা বিজেপি সাংসদরা এই প্রতিবাদ সভায় রয়েছেন আমি আমাদের ক্যামেরা পার্সনকে বলব যে এই যে

क्यों भाई बंगाल वालों की आवाज को क्या होगा चौबीस में मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाना है या नहीं बनाना है जोर से बोले बनाना है या नहीं बनाना है छब्बीस में बंगाल में भाजपा सरकार बनानी है या नहीं बनानी है तो ऐसी आवाज नहीं चलेगी मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए उठाइए दोनों हाथ विजय के संकल्प का मुक्ति बीचिए और प्रचंड आवाज से बोलिए भारत माता की भारत माता की मंच पर उपस्थित बंगाल भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष श्रीमान सुकांतो मजमुदार जी बंगाल में विपक्ष के नेता और भाजपा के वरिष्ठ नेता श्रीमान शुभेंदु अधिकारी जी हमारे प्रभारी भाई मंगल पांडे जी अमित मालवीय जी उपस्थित सभी केंद्रीय मंत्रीगण उपस्थित सभी सांसदगण विधायकगण भाजपा के पदाधिकारीगण पर आज इस रैली में नजर भी नहीं पहुंच रही है वहां तक आए हुए प्यारे भाइयों बहनों माताओं और मेरे जिगर के टुकड़े जैसे युवा मित्रों आप सभी को नमस्कार मित्रों सबसे पहले धनताला की इस पवित्र भूमि को बंगाल की इस पवित्र भूमि को जिस भूमि ने हमेशा भारत का दिशा दर्शन करने का काम किया ये बंगाल की पवित्र भूमि को प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूं मैं कवि गुरु रविंद्रनाथ ठाकुर महान राष्ट्र भक्त नेताजी सुभाष चंद्र बोस युग प्रवर्तक स्वामी विवेकानंद जनसंघ के स्थापक डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी और यहाँ खड़ा हूं तो हम शेरे बंगाल आशुतोष मुखर्जी को भी प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूं मित्रों जो मैदान है ये ऐतिहासिक मैदान इसी मैदान में भैया बैठ जाओ इसी मैदान में सोरावर्दी ने डायरेक्ट एक्शन का कॉल दिया था और यहीं पर महान गोपाल मुखर्जी ने इसका सामना करने का कॉल दिया अच्छा। यही मैदान है जिसने पश्चिम बंगाल को हिंदुस्तान के साथ भारत के साथ छोड़कर रखने का काम किया और मित्रों भारतीय जनता पार्टी के लिए भी ये मैदान बहुत भाग्यशाली मैदान मैं इसी दिसंबर महीने में नवंबर महीने में यहां पर आया था 2014 में और यहां से बंगाल की जनता को तृणमूल को हटाने का कॉल देने का काम मैंने किया था भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष के और मैं आज बंगाल की जनता का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आज बंगाल में 18 लोकसभा सीटें और सतहत्तर विधानसभा सीटें देकर बंगाल की जनता ने तय कर दिया है कि यहाँ पर अगली सरकार भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने वाली भाई और बहनों बंगाल की जनता ने दो करोड़ तीस लाख वोट भारतीय जनता पार्टी को दिए सतहत्तर सीटें दी हमारे नेता शुभेंदु अधिकारी को अभी अभी दीदी ने दूसरी बार विधानसभा से बर्खास्त कर दिया मैं कहने आया हूँ दीदी कान खोलकर सुन लो सुबेन्दु जी को आप विधानसभा के बाहर तो निकाल सकती हो परंतु बंगाल की जनता को चुप नहीं कर सकती बंगाल की जनता कहती है दीदी आपका समय अब समाप्त तो हो चुका है भाई और बहनों सोनार बांग्ला और परिवर्तन के नारे के साथ मां बाटी मानुष के नारे के साथ कॉम्युनिस्टों को हटाकर दीदी सत्ता पर आई मैं पूछना चाहता हूं आपको परिवर्तन हुआ है क्या जरा जोर से बोलो हुआ है क्या घुसपेट रुकी है क्या दुष्टिकरण रुका है क्या पॉलिटिकल वायलेंस बंद हुआ है क्या भ्रष्टाचार रुका है क्या मोदी जी लाखों करोड़ों रुपया बंगाल को भेजते हैं तृण मूल के सिंडिकेट वाले वो रुपया को बंगाल के गरीबों तक पहुंचने नहीं देंगे मैं आज आह्वान करने आया हूं। अगर 26 में यहाँ भाजपा सरकार बनानी है तो इसकी नींव 24 के लोकसभा के चुनाव में डालकर मोदी जी को बंगाल से प्रधानमंत्री बनाना है इस साल कम्युनिस्टों का शासन रहा ममता जी तीसरी टर्म के लिए जीती लाल भाई और तृणमूल कांग्रेस मिलकर बंगाल को बर्बाद कर चुनावी हिंसा पूरे देश में चुनावी हिंसा अगर सबसे ज्यादा होती है तो बंगाल में घुसपैठ बंगाल सरकार ममता बनर्जी रोक नहीं पाई जो ममता बनर्जी कभी घुसपेटियों के लिए पार्लियामेंट चलने नहीं देती थी वो ममता बनर्जी आज घुसपेटियों को खुले आम वोटर कार्ड और आधार कार्ड बट रहे हैं वो चुप बैठे कट मनी से पूरी बंगाल की जनता परेशान सिंडिकेट की उगाही से पूरी बंगाल की जनता परेशान और पर जिस बंगाल में कभी सुबह सुबह रविंद्र संगीत सुनाई पड़ता था वो बंगाल आज बम बं धमाकों से गूंज रहा है मित्रों बम धमाकों से गूंज रहा है पूरे देश में गरीबी कम हो रही है मगर बंगाल में गरीबी कम होने का नाम नहीं भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है मैं बाद में बात करूंगा मगर मैं आपको बताने आया हूं, भाइयों। मैं गुजरात से आता हूं। मेरे जीवन में किसी नेता के घर से इतनी सारी नोटों की हड्डिया किसी ने अपने जीवन में नहीं देखी हो मित्रों जो, जो बंगाल साहित्य विज्ञान कला आजादी का आंदोलन अध्यात्म उद्योग और कृषि में पूरे देश का नेतृत्व तो करता था वो बंगाल आज सबसे पिछड़ा बनाने का काम दीदी ने किया है दीदी ने बंगाल को बर्बाद करके कर रख दिया मैं आज बंगाल की जनता को कहने आया हूं एक बार पूरे देश का विकास देखिए मोदी जी ने साठ करोड़ गरीबों के जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन लाया है उनको घर दिया शौचालय दिया गैस दिया पीने का पानी दिया मुफ्त में अनाज दिया साथ में शौचालय के साथ साथ लाख तक की स्वास्थ्य की सारी सुविधाएं दी और पूरे देश को कोरोना का दोनों टीका लगाने का काम भी नरेंद्र मोदी जी ने किया पूरे है या नहीं है जो बोलो है या नहीं है जिस कश्मीर के लिए जिस धारा 370 को हटाने के लिए बंगाल के सपोर्ट श्यामा प्रसाद जी ने बलिदान दिया था वो धारा तीन सौ सत्तर को मोदी जी ने समाप्त वामपंथी उवाद को नकेल कसकर समाप्त करने का काम मोदी जी ने किया भारत के तिरंगे को चंद्रयान के माध्यम से चंद्र पर पहुंचाने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया नई संसद बनाई और देश के अर्थतंत्र को ग्यारह नंबर से पांचवे नंबर पर लाने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है और मुझे बताओ बंगाल वालों अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए दूर तक जोर से बोलो बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए कांग्रेस पार्टी और ममता बनर्जी सभी लोग इकट्ठा होकर राम मंदिर को रोक कर रखे थे मोदी जी ने 2019 में इसका भूमि पूजन किया और 22 जनवरी 2024 को मोदी जी इसका प्राण प्रतिष्ठा मेरे साथ जोर से बोलिए जय श्री राम जय जय श्री राम मोदी जी ने देश को हर क्षेत्र में आगे बढ़ाने का काम किया है और यहाँ क्या हुआ राजनीतिक हत्याएं लगभग लगभग 212 212 भाजपा कार्यकर्ताओं की हत्या हुई मैं दीदी को क्या कर जाता हूँ हम भाजपा वाले हैं हमारा कार्यकर्ता हमारा भाई से बढ़कर होता है भाई से बढ़कर होता है दीदी भाजपा कार्यकर्ताओं की हत्या की है देश भर का और पूरे बंगाल का एक एक कार्यकर्ता इसका बदला लेने के लिए तैयार है आप मेरी बात याद दो हजार छब्बीस में जब चुनाव होगा तब मालूम पड़ेगा कि किस प्रकार से किस प्रकार से राजनीतिक हत्या का वोट देकर बदला दिया जाता है मित्रों बंगाल को पूरे भारत के अंदर भ्रष्टाचार के कारण बदनाम करने का काम ममता बनर्जी की सरकार दे ज्योतिप्रिय मलिक अनुव्रत मंडल पार्थ चटर्जी चाहे गाय तस्करी हो चाहे कोयला तस्करी हो चाहे भर्ती घोटाला हो अरबों खरबों रुपया बंगाल की जनता का इन्होंने खाया है और मैं ममता बनर्जी को आज कह कर जाता हूँ अगर आप में हिम्मत है तो ज्योति प्रिय मलिक अनुव्रत मंडल और पाथ चटर्जी को तृणमूल कांग्रेस से सस्पेंड कर, कर दिखाइए तो बंगाल की जनता मानेगी वो नहीं कर सकती हर रोज दुर्गा का स्तवन कर रही है कि इन कहीं भतीजे का नाम न बता दे भतीजे का दे। जो खुद मिले हुए हैं वो बंगाल को भ्रष्टाचार से मुक्त नहीं कर सकते मित्रों इतने सारे भ्रष्टाचार हुए हैं कि संसद की पवित्रता को भी तृणमूल कांग्रेस के सांसदों ने समाप्त कर लेकर सौगादे लेकर सवाल पूछने वाले सांसद और वो पार्टी बंगाल और भारत का भला कर सकती है क्या जोर से कर सकती है क्या अब एक घुसपेख चरम सीमा आसाम में आसाम की जनता ने भाजपा सरकार बनाई दी आसाम की सरहदों से परिंदा भी पैर नहीं मार सकता और बंगाल में बंगाल में सोशल मीडिया पर कोई रख रहा है कि अगर घुसपैठ कर कर आए हो और आधार कार्ड चाहिए वोटर कार्ड चाहिए तो इस नंबर पर संपर्क करिए बंगाल पुलिस चुप मुझे बताओ भाइयों बहनों जिस राज्य में इतनी घुसपैठ होती हो वहां कभी विकास हो सकता है क्या जोर से बोलो हो सकता है और इसीलिए इसीलिए ममता बनर्जी सीएए का विरोध कर रही है सीएए कर नहीं मगर मैं आज इस सभा में कह कर जाता हूं ममता दीदी सी ए देश का कानून है इसको कोई रोक नहीं सकता और हम सीए को लागू कर सकते भाई और बहनों जो वहां से आए हैं वो सभी हिंदू भाइयों बहनों का इस देश पर इतना ही अधिकार है जितना मेरा और आपका अधिकार है उनको अपने अधिकार से कोई वंचित कहीं नहीं कर सकता मित्रों ममता जी को मैंने कई बार पूछा वो उल्टा हमें हिसाब करती है पूछती है कि मोदी जी ने बंगाल के लिए क्या किया ममता दीदी आप मेरा भाषण जरूर सुन रही होगी मैं हिसाब लेकर आया हूँ कान खोलकर सुन लीजिए हिसाब लेकर आया हूँ जिस सरकार में आप मंत्री रही यूपीए सरकार जिस सरकार को आपने समर्थन किया उसने 2004 से 14 में बंगाल को क्या दिया ग्रांट इन एड और डिवोल्यूशन का सिर्फ दो लाख करोड़ रुपया दिया कितना दिया भाइयों बहनों बोलो तो और मोदी जी ने दो लाख करोड़ के सामने दस साल के सामने नौ साल में नौ साल में छह लाख सत्तर हजार करोड़ रुपया देने का काम नरेंद्र मोदी को दिया लाख अस्सी हजार करोड़ रुपया नरेगा में साढ़े तीन गुना ज्यादा हमने दिया अब धरना करती हो जब आप मंत्री बनकर बैठी थी मुख्यमंत्री बनकर सरकार का समर्थन कर रही थी पैसा कम मिलता था यूपीए सरकार ने चौदह हजार करोड़ रुपया दिया मोदी जी ने चौपन हजार फिफ्टी फोर थाउजेंड करोड़ रुपया दिया का और नरेगा ग्राम सड़क योजना आवास योजना आजीविका मिशन और नेशनल आजीविका मिशन में एक लाख अस्सी हजार करोड़ रुपया देने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया और नेशनल हाईवे के लिए टोटल सत्तर हजार करोड़ लगभग लगभग सोलह हजार करोड़ रेलवे में बंदरगाह में एक हजार करोड़ सिंचाई के लिए तीन हजार करोड़ कुल मिलाकर आपके दो लाख करोड़ के सामने भारतीय जनता पार्टी ने आठ लाख करोड़ से ज्यादा रुपया देने का काम भारतीय जनता पार्टी और ममता दीदी जितना गुमराह करना है कर लीजिए गत चुनाव में तो रैगिंग कर आप जीत गई फिर भी हमारी सतहत्तर सीटें आई 77। कहा जीरो कहा 77? और इस बार 26 में रैली देखकर मैं स्पष्टता से कहना वाला हूँ कहने जाता हूँ कि 26 के चुनाव में दो तिहाई बहुमत के साथ यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार मगर इसके पहले 24 का चुनाव आ रहा है आपने 19 में 18 सीटें दी थी मैं आप सभी को करबद्ध विनती करने आया हूँ इतनी सीटें दीजिए कि मोदी जी को शपथ विधि के बाद कहना पड़े मैं बंगाल के कारण देश का प्रधानमंत्री बना बंगाल भाई और बहनों बंगाल का भला ये भ्रष्टाचारी परिवारवादी तृणमूल कांग्रेस नहीं कर सकती बंगाल का भला एक कॉम्युनिस्ट नहीं कर सकते और कांग्रेस पार्टी तो तृणमूल के शरण में गई हुई पार्टी है वो बंगाल का भला नहीं कर सकती बंगाल को आगे ले जाने का काम बंगाल को सोनार बांग्ला बनाने का काम केवल और केवल मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी कर सकती है और कोई नहीं कर सकती भाई और बहनों मुझे बताओ एक भ्रष्टाचारी ममता सरकार को हटाओगे सो सौ उनसठ भ्रष्टाचारी ममता सरकार को हटाओगे चौबीस में मोदी जी को फिर से प्रधानमंत्री बनाओगे छब्बीस में दो तो तिहाई मोहम्मद से भाजपा सरकार बनाओगे 'घुसपैठ रोकनी है जोर से बोले घुसपैठ रोकनी है 'सीएए लाना है भ्रष्टाचार रोकना है सीमाएं सुरक्षित करनी है बंगाल के गरीब का विकास करना है बंगाल की अस्मिता वापिस लानी है अगर सब करना है कर तो उड़ कर फेंक दो ममता बनर्जी की सरकार को और यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाओ। मैं बंगाल की जनता को भरोसा दिलाकर जाता हूँ के बंगाल का विकास मोदी जी की सबसे बड़ी प्राथमिकता बंगाल का विकास हमें एक ऐसी सरकार चाहिए जो मोदी जी को विकास करने के लिए अनुकूल भूमि तैयार करे ममता बेनर्जी मोदी जी को विकास नहीं करने देती है भाई और बहनों यहाँ कमल फूल की सरकार बनाइए नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भाजपा सरकार बनाइए और 24 में फिर से मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाइए यही मेरा आप सबसे अभ्यर्थना है